Two oceans in between us, and away for shore. There's a gate I see, there's a way for me. Now this one sits here and whispers things to me. Now I got the double. यह वीडियो आसाम का होता है, जहाँ ये ट्रक वाले का जो ट्रक होता है वो इनकी कार में हल्का सा टच हो जाता है, और इसी बात पे ये जो कार वाले होते हैं वो ट्रक वालों को बहुत मारते हैं, स्लीपर से भी मारते हैं, यहाँ तक कि पैर से भी मारते हैं। मैं मानता हूँ कि गलती ट्रक ड्राइवर की भी रही होगी, पर जो ट्रक ड्राइवर्स की लाइफ होती है ना, वो उतना आसान नहीं होती है। कई बार उन्हें 10 से 12 घंटों तक लगातार ड्राइव करना पड़ता है। वो हमारे देश के मूल नायक होते हैं, जो सड़कों पर चलकर हमारी ज़रूरतों को हमेशा पूरा करते हैं, और हम उनके साथ ऐसा व्यवहार करते हैं। कई बार ट्रक ड्राइवर की गलती ना होने पर भी हम उन्हें ही ब्लेम करते हैं कि सारी गलती उन्हीं की है।